ये IB एक्वा एक्स है। इसके अंदर वन टाइम ब्लिंकिंग आ रहा है। जैसे डोर लॉक करते हैं, डोर लॉक नहीं होता है, वन टाइम ब्लिंकिंग शो दिखा देता है। तो इसमें डोर स्विच ख़राब होता है या उसकी वायरिंग में कोई इशू है तो वन टाइम ब्लिंकिंग शो करता है। ऐसे इसके अंदर एक टाइम ब्लिंकिंग का कंपनी का एरर रहता है, एक टाइम ब्लिंकिंग इशू करता है। सबका वीडियो बनाएंगे बारी बारी। ये वन टाइम का तो डोर स्विच चेंज करो तो आ जाएगा, बाकी एक टाइम इसमें ब्लिंकिंग का इशू रहता है। बाकी सबकी वीडियो बना के डालेंगे, हर एक एरर का हर एक सॉल्यूशन